हे गाइस व्हाट्सअप, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं मोंटी का ब्लॉग। गाइस आज का जो आपने थंबनेल देखा होगा हावड़ा का है, तो मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ हावड़ा स्टेशन कैसा है और यहाँ से कैसे बाहर निकलते हैं। वैसे तो अलाउ नहीं है वीडियो करना, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश किया हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए कि हावड़ा स्टेशन कैसा है। तो भाई अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए। तो फिलहाल चलते हैं और देखते हैं कैसा है हावड़ा स्टेशन। वैसे अलाउ नहीं था लेकिन फिर भी मैंने कोशिश किया चुपचाप करके। तो फिलहाल चलते हैं एंड देखते हैं। तो ठीक है, लाइक करते हुए भाई जाना वीडियो को और कमेंट करके बताना कि कैसा लगा वीडियो। ठीक है, तो मिलते हैं बाहर।
बाहर। जैसा तुम लोग देख सकते हो ये बस स्टैंड है और यहाँ से उतर के मतलब बाहर निकलने के बाद बस वगैरह पकड़ सकते हो। और पीछे देखो हावड़ा ब्रिज दिखता होगा वो। तो ये था स्टेशन का। भाई वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं इस तरीके का वीडियो लाते रहता हूँ। तो फिलहाल देख लो ये बस स्टैंड है और मैंने रेलवे स्टेशन दिखा दिया। बहुत मुश्किल से रेलवे स्टेशन पे परमिशन नहीं है शूट करना, और बहुत लगता तो भाई अगर पकड़े जाते तो फाइन ठोक दिया जाता, लेकिन फिलहाल तुम लोग के लिए सब करना बनता है ना। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय। कमेंट करके बताना भाई कैसा वीडियो लगा।